डॉक्टर साहब 3 रोज से उनको बहुत जो है खांसी हो रहा है। अच्छा भाई हाथ लाइए। थोड़ा जोर से सांस लो और लगता है साला इसी को कुकुर खांसी बोलते हैं। इसको भी वही हो गया है। डॉक्टर साहब उसको क्या हो गया है? अरे इसको कुकुर खांसी हो गया है। कभी कुत्ता काटा था इसको? नहीं डॉक्टर साहब, 1 साल पहले इसने कुत्ते को काट लिया था।